मोड़ने में नहीं उतना ना, बस इतना ही है। उतना ही मोड़ता है। दर्द होता है ना, बहुत ज्यादा दर्द सूजन भी है, स्वेलिंग भी है। है। सूजन है, सूजन। सूजन है ना जी? ढीला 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 रखो, छोड़ दो छोड़ दो। ठीक है, अब ये पकड़ो, ये पकड़ो। भाग रहा है, तुरंत भाग रहा है। थोड़ा मोड़ो, बस सीधा करो, ढीला। हाथ निकालना, देखो मैं जैसा बता रहा हूँ, और मुंह बंद, ठीक है। ऐसी ऐसी रख के निकालो। मुंह ऐसा पूरा ऐसा लेटा उसको, हाँ निकालो सांस, ठीक है। दबा दिया, दबा, हाँ अब करो। अब सही लग रहा है, सपोर्ट मिल गया। बैठो, उठो, बैठो, उठो। यहाँ पर दर्द है ना, थोड़ा चलो। पहले से कम हुआ, थोड़ा हल्का लग रहा है। हल्का लग रहा है ना। गर्दन मोड़ो इधर उधर पूरा, पहले से भी, ठीक है। हल्का लग रहा है। कितना मोड़ रहा है ना, पहले नहीं मोड़ता था, अभी पूरा मोड़ रहा है। फिर से मोड़ो, अपने से मोड़ो। अब दर्द है, हाँ जोर से बोलो। नहीं। फ्री लग रहा है, मोड़ो, हाँ अपने से फिर मोड़ो, ठीक ठीक। ठीक लग रहा है। हाँ, घुटना कैसा, पहले घुटने का जो प्रॉब्लम था कितना था, और अभी कितना कितना टका ठीक हुआ? बहुत, कितना टका? टके में दो हिसाब। ठीक है ना। दो तीन बार आऊंगा ना तो हो जाएगा। अरे बढ़िया हो जाएगा। लेकिन मैं जो बोल रहा हूँ वो एक्सरसाइज करना है आपको, डेली करना है ना। गर्म पानी का सिकाई वगैरह भी कर लो, है ना, ठीक है। और वो पैर का थोड़ा सा पेन लग रहा है ना, उसका देख लेते हैं अभी, ठीक है। बाकी जो पैर में प्रॉब्लम था वो अच्छा हो गया, वो अच्छा हो गया, ठीक है। और कमर का कैसा अभी? हमारा ठीक लग रहा है। हल्का लगा है ना, ठीक है, चलिए।